असलाम वालेकूम कैसे हैं आप सब चलिए फिर आज हम बनाने वाले बीफ मटन का स्टूक और मटर पुला इसे कैसे बनाते हम शुरू करते हैं सबसे पहले हमने तीन प्याज लफली चॉप कर लिया है तीन सो ग्राम हमने बीफ का मटन लिया है और इसको इतने पीसेज में कट कर लिया है हमने कुछ गरम मसाला लिया तीन तेस पत्ता एक बड़ी लायची एक टीजपून जीरा दस काली मरे तीन लाल मेर्ची छे लॉंग पांथ छुटी लायची एक दालचेणी और एक स्टार लिया है हमने उसके पाद हमने दू स्पून अदरक्लेस्वन का पेस्ट में 3जमाज थन्य पौडर के लिए 3 तीश्पून काश्मीरी रेड चिली पौडर लिए रेड टीश्पून गरम मसाला और 2 चमाज हमने नमक के लिए एक तरफ हमने के जू पयास काटा है इसमें से स्पूकशन कैसे एक चभुता ही पयास हम अभी डालेंगे और बागी का पयास बात में हम डालेंगे वह हम दिखाएंगी इसको अंदर यह सारे तक भून ये तक बूने देंगे ये बलेगर ढाल लेन ल ROM ऑझ लिए ये वहलीजम को तो खाओन हम धोल्य जुळी कि स्फटो हैं जोड़न जनों जो हिलते क्रवध तरीकिया है तो बिड़ें रहें तरह दिक नासान है ये जल रहें जो निकाले थे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लालेगा अब यह जो बचा हुआ प्याज है उसको भी हम इसके साथ में डाल देंगे और डाल कर इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से मिक्स कर लीजिए मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम देड़ ग्लास पानी का इस ग्लास के हिसाब से हमने देड़ ग्लास पानी का यूज किया है इसको डाल कर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हमने कुकर का ढखकन लगा दिया है और इसको तीन सीटी हमने फास्ट आज पर और दो सीटी स्लो आज पर पकनी के लिए रग दिया है अ और उसके बाद हमने दो लॉंग और 4 काली मेरी डाल दिया एक स्पून हमने तेल का डाला है इसमे और उसके बाद हमने चार से पांच बुंद इसमें निम्बू का रज डाल दिया करीब आदा स्टी स्पून और इसको ढगाकर हम पकने देंगे दूसरी तरफ हमने पैन गरम कि उसके अंदर हमने एक मुठी के बराबर ये हरी मटर को डाल दिया और इसको फ्राय कर लिया है नमक डालकर अब ये देखिए इस तरफ चावल भून चुका है ये जो मटर हमने साइड में तला था उसको इसमें हम मिक्स कर देंगे उबलते हुए चावल में और डालकर इसको हम अच्छे से चावल को चला लेंगी मटर और चावल को मिक्स कर लेंगी इसके बाद इसको हम धीमियाज पर पकने को रख देंगी देखिए हमारा मटर पुलाओ बहुत ही जटपट बन गया है और एक तरफ हमारा ये स्टू भी रेटी हो चुका है मटर इसको हमने फास्ट आ शेयर करिए लाइक करिए कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए हमारी चानल